टाइपिंग ख़राब और घटिया है तो मैं लाया हूँ एक आपके लिए बढ़िया न्यू गेम। तो आपको सिंपली अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। ओपन करने के बाद सर्च करना है ZTYPE। गो पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कुछ आपको ऑप्शन दिख रहा होगा, हम यहाँ पे क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद आपको न्यू गेम पे क्लिक करना है। और यहाँ से आप खेल कर अपनी टाइपिंग को सुधार सकते हैं। तो गाइस वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा।